इसीलिए मुझे एरोप्लेन में सफर करने से डर लगता है, क्योंकि अगर प्लेन में किसी भी पैसेंजर ने पागलपन किया तो आप भी मरोगे। और अभी 26 मई को ऐसा ही हुआ। जब एशियाना एयरलाइंस की फ्लाइट 700 फीट हवा में ऊपर उड़ रही थी तो एक पैसेंजर जो कि इमरजेंसी एग्जिट गेट के पास बैठा था, उसे थोड़ी सफोकेशन यानी कि घुटन सी फील हुई, तो उसने प्लेन का गेट खोल दिया। बाकी पैसेंजर्स की तो हालत खराब हो गई, सिर्फ एक को छोड़कर, जो कि इस वीडियो को बना रहा था, क्योंकि जिंदगी जाए भाड़ में पहले वीडियो बनेगा। एनीवेज थैंक गॉड कि किसी की जान नहीं गई और सेफली लैंड करते ही इस इंसान को गिरफ्तार